हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। थंबनेल देख के तो आपको पता चल ही गया होगा कि हमारी आज की वीडियो किस बारे में है। तो वीडियो को पूरी देखिए, लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। और हाँ, वीडियो पूरी देख के मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके कि आपको मेरी ये वीडियो आज की कैसी लगी। तभी तो मैं आगे नए नए और वीडियोस बनाऊंगी। ओके, सो कीप लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब, एंड या डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। एक कार्डबोर्ड पीस पर हम ग्लू गन से ग्लू लगाएंगे और उस पर हम पत्थर चिपकाएंगे। इस तरह के पत्थर जिन्हें हम गिट्टी भी बोलते हैं, इसे आप 1 बाय 1 करके इसमें लगाते जाए। और हाँ, इस बात का ध्यान रखें कि सबसे पहले हम बड़े बड़े पत्थरों को लगाएंगे, छोटे छोटे पत्थर को साइड करके रखेंगे ताकि वो आगे लग सके। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें ग्लू बहुत ज़्यादा मात्रा में लगेगी, तो आप मेक श्योर दैट कि आपके पास ग्लू स्टिक एनफ में हो, क्योंकि मेरी बनाते टाइम में ख़त्म हो गए थे। तो आप इस बात का ध्यान रखें। और फिर हम एक लेयर लगाने के बाद फिर इसके ऊपर एक लेयर लगाएंगे गिट्टी की। गिट्टी बोल लो, पत्थर बोल लो, जो भी बोल लो। उसके ऊपर हम लेयर बाय लेयर लगाते जाएंगे ग्लू गन की हेल्प से। जैसा कि आप देख रहे हो वीडियो में, हम इसी तरीके से लगाते जाएंगे, बैठा बैठा के, चिपका चिपका के। जोक सपाट। इसी तरह हम इस पे लगाते जाएंगे, एक के ऊपर एक के ऊपर एक। और आप देख सकते हो ये लगाने के बाद ऐसा हो जाएगा। फिर हम वैसलीन लेंगे, और इसको, मेरी ये टेबल प्लाई की थी तो मैंने इसके ऊपर ये वैसलीन थोड़ा लगा दिया ताकि इसके ऊपर जब हम ग्लू गन से काम करें तो चिपके नहीं इसके अंदर। और फिर हम ग्लू गन की हेल्प से ऐसे एक ड्रॉ करेंगे जो कि बनेगी हमारी पानी की वेव। और इस तरीके से, और उसे थोड़ी देर छोड़ देंगे ताकि वो पूरे अच्छी तरह से सूख जाए। अब ये जैसे सूख चुका है तो इसे हम धीरे धीरे निकालेंगे, ध्यान से कि ये बीच से टूटे उटे ना, वरना ये बहुत ही गंदी हो जाएगी, बहुत ही ख़राब दिखेगी। तो एकदम आराम से इसे हल्के से निकाल लेंगे। और फिर हम अब जो बना के रेडी किए थे उसे लेके आएंगे और उसके साइज से नाप के चिपकाएंगे इसे। और जो भी एक्स्ट्रा होगा वो उससे कट करके निकाल लेंगे। और फिर उसके ऊपर हम और पत्थर लगाएंगे। उसके ऊपर हम और पत्थर लगाएंगे और अच्छे से उसे चिपका देंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं वैसे ही पत्थर हम ऊपर से फिर से लगा देंगे उसके। और जो भी और नीचे में जो भी स्पेस होगी आगे में कि हमें कार्डबोर्ड का पीस कहीं से भी ना नजर आए, हम सबको पत्थर से ढक देंगे। हर जगह छोटे छोटे बड़े बड़े पत्थर साइज के अकॉर्डिंग देख देख के आप उसे लगा दीजिए पूरी तरह चारों तरफ से, कि कहीं से भी कार्डबोर्ड का पीस ना दिखे, क्योंकि वो दिखेगा तो बहुत ही गंदा लगेगा। जैसा कि आप देख रहे हैं पीछे से हमने पूरा कवर कर लिया। अब इस तरह के जो प्लांट होते हैं हम उन्हें लेंगे और कट करेंगे। आपको ये प्लांट एक्वेरियम के शॉप पे में इजीली मिल जाएंगे। कट करके जो नीचे का पार्ट होगा उसे हम एक साइड में लगाएंगे कार्डबोर्ड पीस के ऊपर, और जो कटे हुए पार्ट होंगे उसे हम कॉर्नर में लगा देंगे। उसे हम दूसरी साइड के कॉर्नर पे लगा देंगे। और भी कहीं कहीं बीच में जगह देख देख के आप अपने मन के अनुसार लगा दो। और जो एक्स्ट्रा पार्ट जो हमने चिपकाया था ऊपर में, वो जो निकला हुआ है, फिर उसे हम सब पत्थर के ऊपर रख के अटैच करेंगे और उसके ऊपर से फिर से पत्थर डाल देंगे। और फिर जो आप देख रहे हो ये एक्स्ट्रा, उसके ऊपर से हम ग्लू गन की हेल्प से ग्लू को नीचे की तरफ गिराएंगे, जिससे वो एक वेव का लुक देगा। और ऐसे ही करके और पूरे ग्लू से हम पूरे वो एरियाज को कवर कर देंगे।
जैसा कि आप देख रहे हो। और उसके बाद हम पेंट कर देंगे सारे पत्थर को ब्राउन कलर से। आप एक्रिलाइट पेंट यूज कर सकते हो या फिर जो भी पेंट आपके घर में अवेलेबल है, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है कि जो मैं यूज कर रही हूँ वही आप भी यूज करो, ऐसे ही आप कर सकते हो। और ये जो वेब वेब पे भी ब्लू कलर से पेंट कर देंगे एकदम हल्का, और फिर उसके ऊपर से हम कुछ ग्लू डाल देंगे ताकि उसका लुक बहुत ही थोड़ा मीन्स थोड़ा डिस्क्राइब होके दिखे, थोड़ा अच्छा लुक दे। और ऊपर ऊपर से भी फिर से हम ग्लू डाल देंगे, कहीं भी एक जगह भी थोड़ा सा भी खाली नहीं छोड़ना, हर जगह ग्लू डाल देना। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये बन के रेडी हो चुका, और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। अगर आपको ये पसंद आया तो आप भी अपने घर पे ज़रूर बनाएं।